गाइस यहाँ पे लग गया नया वाला चेन टेंशनर। चेन टेंशनर पूरा इंजन खुलता था, पूरा इंजन बाहर आता है। पूरा इंजन अगर करेगा तो कम से कम 35,000 रुपये खर्च आता है, कम से 40,000 रुपये। जय हिंद दोस्तों। हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ मी रुपेश एंड यू आर वाचिंग लॉन्ग पास ब्लॉग चैनल। सो गाइस, आज है संडे। आज हम अपनी बाइक को चेक करवाने जाएंगे। उससे नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी इरिटेटिंग सा साउंड कर रही है बाइक। और आज का व्लॉग ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। एक तो मैं काफ़ी टाइम बाद व्लॉगिंग कर रहा हूँ। मैं मिनिमम 1 मंथ बाद कर रहा हूँ व्लॉगिंग। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं डायरेक्ट बाइक के पास। सो गाइस, अभी आप इसका साउंड चेक करिए। Don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. All that you know, बाइक चला रहे हैं हमारे भाई। till you end up all this way. Just tell me why you left me bleeding. सो गाइस, अभी हम वर्कशॉप पे पहुंच चुके हैं और भैया चेक कर रहे हैं बाइक। और साथ में हमारे राहुल भाई भाई के पास भी इससे पहले 390 थी, भाई ने सेल कर दी उसे। गाइस, आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ। आज 1 साल हो गया यहाँ पे। ये जो 390 है ना, ये अभी तक नहीं दिखी, क्योंकि इसका आरसी में 2018 मॉडल है और बॉडी 2021 की है। सो गाइस, अभी गाड़ी खुल चुकी है पूरी। देखो भैया टैंक घटा रहे हैं इसका। मौसम भी अच्छा खासा हो रहा है आज, एकदम बढ़िया सा। खुल चुका अभी इंजन। अल्लाह मैं दिखाता हूँ। और यहाँ पर अभी निकल गया चेन टेंशनर बाहर। यहाँ पर लगता है तीसरा का ना प्ले तो आ गया ना इसमें, बहुत प्ले आ गए। जबकि वो भी होता है ना, लंबा रहता है। तो अभी चेन टेंशनर डाल के देख रहे हैं भैया, फिर उसके बाद देखते हैं। अगर चेन टेंशनर से सही होता है फिर तो और कुछ कराने की ज़रूरत है इस बाइक में। और अगर नहीं होगा तो फिर ये वाली जो सामने भी दिख रही है, ये वाली चेन ये चेंज होगी। गाइस, यहाँ पे लग गया नया वाला चेन टेंशनर। पूरा इंजन खुलता था, पूरा इंजन बाहर आता है। पूरा इंजन अगर करेगा तो कम से कम 35,000 रुपये खर्च आता है, कम से 40,000 रुपये। अब कर रहे भैया पैक इंजन के हेड को। कर दो अपना। और गाइस, साथ ही साथ अभी हो रहा है हमारी बाइक की सर्विस और ये जा रहा है इंजन ऑयल। सो गाइस, धीरे धीरे अब गाड़ी पैक हो चुकी है।
गाइस अभी हो चुका है पूरी सर्विस बाइक की। और ये रही बाइक। चलो पीछे को नहीं होती यार ये, बस आगे हो जाएगा। सो गाइस अभी हमने बाइक को सही करवा के अभी जा रहे हैं घूमने के लिए कार से, भाई की कार से। और अभी ये हमें रिंग रोड पे थोड़ा नीचे करते मेरे साथ, सही है। यहाँ लग चुका है बड़ा खतरनाक वाला ट्रैफिक। बाइक चल रही है एकदम अब ओके, एक नंबर। अब आएंगे खतरनाक से व्लॉग बाइक के साथ। अगर 39 की रहती तो हम और ज़्यादा खतरनाक व्लॉग बनाते थे। तब हम ड्रैग रेस करते फिर मसूरी रोड में हम ड्रैग रेस करते। हाँ, लीन गेम के साथ। और दिस गाइस आ चुके हम कुछ इस टाइप के कैफ़े में। भूख लग गई थी काफ़ी, दिन से बाहर ही हम बाइक सही कराने पे। और अभी बज चुके 5, कुछ खाएंगे फास्ट फूड वगैरह, फिर चलते हैं मूवी देखने। सब कुछ तो ठीक है बट ये क्या है, चिकन लंग फंग सूप, वेज लंग फंग सूप। भाई ये होता क्या है, बताना मेरे को, फोन करना जब जाओगे, कमेंट करके बताओ गाइस क्या चीज़ है। गाइस ये चेक करो, इसकी सर्विस हो गई है कंप्लीट। और अब इसकी साउंड सुनिए आप, जो नॉइज़ आ रही थी बिल्कुल ख़त्म हो गई है वो। और इसका रियर ब्रेक वगैरह सब कुछ इसका प्रॉपर एकदम सही हो गया है। और कुछ ज़्यादा खर्चा तो आया नहीं, 2500 का खर्चा आया है इस बाइक पे पूरी सर्विस के साथ। और अब चलते गाइस, और व्लॉग को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए यहीं पर करते हैं व्लॉग को एंड। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।